बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं सैयद zamir कैटल फार्म की तरफ से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ, एक नई वीडियो लेकर, मोटिवेशनल वीडियो लेकर, आइडिया लेकर, बिजनेस आइडिया लेकर आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। लेबर पर इतमाद इतबार करना छोड़िए और अपने फार्म पर खुद टाइम दें, वक़्त दें, और कामयाब इंसान की निशानी है जो अपने काम पे खुद तवज्जो देता है और सुस्ती काली को छोड़ दें। जैसे ही आप इन कामों से आप सुस्ती काली नहीं करेंगे और आप अपने फार्म पर तवज्जो देंगे, लेबर पर नहीं छोड़ेंगे, तो आप इंशाल्लाह ताला फार्मिंग आपकी ज़बरदस्त हो जाएगी और आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेंगे। जो लोग, मैंने काफ़ी लोगों से मिला हूँ, उनसे साथ मेरी बात हुई है, जिन लोगों ने अपने काम को अपनी लेबर पर छोड़ दिया तो बाद में बड़ा ही नुकसान उठाया। और क्या हुआ कि उन्होंने जानवरों का चारा तूड़ी तक बेच दी, साइलेज बेच दिया और वंडा भी बेच दिया। खासकर जो कामयाब फार्मर हैं, वो 2 टाइम खुराक के वक्त और पानी पिलाने के वक्त उनको पता हो कैसे जानवरों की वैक्सीन हुई है, हर चीज़ का उनको इल्म में होना चाहिए अगर आपने कामयाब फार्मिंग करनी है। अगर आपने लेबर पर छोड़ दिया तो इंशाल्लाह, ये मैं क्या कह सकता हूँ, आप क्या एतबार करेंगे लेबर पर, नुकसान आपका ज़बरदस्त हो जाएगा और आप उसको पिछताते रहेंगे। मैंने काफ़ी दोस्तों से मिला हुआ और मैंने लोगों के इंटरव्यूज़ देखे हैं जिन्होंने एक एक फ्लॉग में 6-6, 7-7, 8-8 लाख का लॉस किया। उन्होंने लेबर पर सारा कुछ छोड़कर आप खुद अपने काम पर तवज्जो देते थे, फ़ोन पर पूछते थे क्या हुआ और क्या किया। उन्होंने क्या किया, लेबर वालों ने वो सारा नुकसान, दूध वाले जो आप डेयरी फार्मिंग करते हैं वो भी देख लें आप, के दूध में कमी हो जाएगी, वो दूध में पानी मिलाएंगे, क्या कुछ करेंगे। आपने इससे मुहतात रहना है और अपनी फार्मिंग के लिए अपने फार्म पे खुद टाइम देना है। अगर आपने अपनी फार्मिंग को बेहतर करना है, अपने फार्म पे खुद टाइम दें। और तरक्की करने का राज यही है, जो बंदा अपने काम पर खुद जाता है, टाइम पे जाता है, टाइमिंग सेट करें, पूरे टाइम टेबल पर अपने काम पर तवज्जो दें। और कामयाब होने की ये निशानियाँ होती हैं। अगर आप अपने फार्म पे टाइम नहीं देंगे तो आपको ज़बरदस्त नुकसान होगा, जानवर की ग्रोथ भी नहीं बढ़ेगी और जानवर दिन भर कमज़ोर होते जाएंगे और फैटिंग वाले खासकर प्रोग्राम में आपको काफ़ी नुकसान होगा। तो आपने ये देखना है, लेबर पर इतमाद करना और पूरा भरोसा करना छोड़िए, खुद तवज्जो दें। ठीक है, लेबर भी है लेकिन आपने अपने काम पर खुद तवज्जो देनी है। अगर आप अपने काम पर तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको तरक्की देगा। अगली वीडियो में मिलते हैं। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।